सुपर मैथ क्लास में आपका स्वागत है। मैं अजीत सर। आइए उस नंबर का हम रूट निकालेंगे जो परफेक्ट स्क्वायर नहीं होता है। 37 का रूट निकालना है। सबसे पहले इसके आसपास का ऐसा नंबर ढूंढिए जिसका वर्गमूल निकलता हो। तो वो नंबर कौन सा है हमारा? 36। 36 का वर्गमूल निकल जाएगा। 36 में क्या जोड़े या घटाए कि 37 आ जाए। +1 करेंगे तो क्या हो जाएगा? 37 आ जाएगा। रूट इसका कितना हो जाएगा? 36 का 6 + 1। 6 का डबल कीजिए और इसमें भाग लगा दीजिए। 1 में 12 से भाग लगाना है मुझे। दशमलव लगाइए, 0 भाग नहीं जाएगा। एक साइड इधर 0 लगाइए, इधर 0 आ जाएगा। 12 × 96 हो जाएगा। कितना उतर जाएगा? 4। एक 0 लिखिए, कितना जाएगा? बढ़ती आई 36 जाएगा, यानी 0 पॉइंट यानी 6.083 हमारा क्या हो जाएगा? आंसर हो